आज मैं आपके साथ एक ट्रिक शेयर कर रही हूँ। हमारा जो आटे में कीड़ा लग जाता है, चावल में कीड़ा लग जाता है, वो ना लगे तो आपने क्या करना है, एक तो आपने उसको जो भी आपका कनस्तर है उसको खाली करके अच्छे से साफ करके सुखा के एक दालचीनी का टुकड़ा आपने ड्रम के उसमें कनस्तर में नीचे रख देना है और एक टुकड़ा जब उसके अंदर चावल डाल दें ऊपर रख देना है। आपके चावल में, आटे में कभी भी कीड़ा नहीं लगेगा। तो मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।